Hello students. In previous part we were discussed about the ecosystem and components of ecosystem. There are two components of ecosystem, biotic and abiotic. Biotic factor which contain all living beings. So ecosystem the components biotic and abiotic components के सकते हैं factor कह सकते हैं abiotic biotic factors biotic components contain all living beings such as plants animal and microorganisms in this all living beings such as plants, animals, and microorganisms. Contain. These are categorized into different category. These means plants, microorganism and animals. These are categorized into different categories on the basis of their role. They are categorized in different category on the basis of their role play in environment. Role play in environment or ecosystem. They categorize into three stages. They categorize into three different categories: producer, consumer, and decomposers. These are categorized in three different types. First one, they say producers. Producers. Second one, consumer. And third one is decomposers. These are the animals, biotic components, and then how they role play, what are the role play they show in environment, they categorize into three different types: producers, consumer, decomposers. First we will discuss about producers. All green plants have the ability to produce their own food by the process of photosynthesis. सो दीज आर कॉल्ड प्रोड्यूसर. जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं सभी को कैटेगराइज किस में कर दिया, प्रोड्यूसर के अंदर. क्यों कर दिया? बिकॉज दे प्रोड्यूस देयर ऑन फूड बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. कौन से? ऑल ग्रीन प्लांट्स. दे कन्वर्ट द सन एनर्जी इनटू केमिकल एनर्जी. सो दीज आर ऑल्सो नोन एज कन्वर्टर्स एज वेल एज ट्रांसड्यूसर्स. एज दे कन्वर्ट, दे मीन्स ऑल ग्रीन प्लांट्स, दे कन्वर्ट the sun energy in chemical energy. Therefore, they are also called
कन्वर्टर्स और ट्रांसड्यूसर्स। प्रोड्यूसर्स आर ऑल्सो नोन एज कन्वर्टर्स एंड ट्रांसड्यूसर, बिकॉज वाई दे आर नोन एज कन्वर्टर्स, बिकॉज दे हैव द एबिलिटी टू कन्वर्ट द सन एनर्जी इनटू केमिकल एनर्जी। सन एनर्जी का यूटिलाइजेशन करके फूड सिंथेसाइज करते हैं, डिफरेंट सब्सटेंस न्यू सब्सटेंस बनता है, केमिकल रिएक्शन केमिकल प्रोसेस होती है, तो इसकी ट्रांजिशन एनर्जी केमिकल एनर्जी में चेंज करते हैं, इसलिए कन्वर्टर या ट्रांसड्यूसर्स कहते हैं। द नेक्स्ट वन इज एनिमल्स, तो एनिमल्स को इसमें कैटेगराइज किया कंज्यूमर्स के। कंज्यूमर्स मीन्स दोज एनिमल्स विच आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन प्रोड्यूसर्स। जितने भी कंज्यूमर्स हैं वो चाहे डायरेक्टली हो चाहे इनडायरेक्टली, डिपेंड किसके ऊपर होते हैं? प्रोड्यूसर्स के ऊपर। दीज आर द एनिमल्स विच डायरेक्टली और इनडायरेक्टली depend on producer, चाहे वो डायरेक्टली है और वो इनडायरेक्टली है, किसके ऊपर डिपेंड होते हैं? प्रोड्यूसर के ऊपर। they are called consumers. we have already discussed about the animals on the basis of food. There are three types, herbivore, carnivore, omnivore. Herbivore तो directly dependent होते हैं producers के ऊपर, जो plant produce product को eat करते हैं। Carnivore जो indirectly dependent है, they eat the herbivores. And omnivores both the animals which eat plant product as well as animals, those are called omnivores. Whether omnivores or carnivores or herbivores, they are directly or indirectly dependent on producers. So these are called consumers. The consumers are different types first one primary consumers the animals which are directly dependent on प्लांट्स। वो एनिमल जो ओनली प्लांट प्रोडक्ट को ही ईट करते हैं, यानी हर्बीवोर्स होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? प्राइमरी कंज्यूमर्स। द एनिमल्स विच आर डायरेक्टली डिपेंड ऑन प्रोड्यूसर्स, it means they eat only plant or plant products, herbivores are known as primary consumers. They eat only plants and their product. For example, cow, rabbit and grasshopper. प्रोड्यूसर में और ग्रीन प्लांट को खाने वाले काऊ, रैबिट, ग्रास होपर। दीज आर द प्राइमरी कंज्यूमर्स। द नेक्स्ट वन इज सेकेंडरी कंज्यूमर्स। सेकेंडरी कंज्यूमर्स द एनिमल विच ईट प्राइमरी कंज्यूमर, जो प्राइमरी कंज्यूमर को खाने वाले हैं, विच आर डिपेंडेंट ऑन प्राइमरी कंज्यूमर। प्राइमरी कौन से थे? जो प्लांट के ऊपर, प्रोड्यूसर के ऊपर। प्रोड्यूसर को खाने वाले यानी हर्बीवोर, हम क्या कह सकते हैं? प्राइमरी। हर्बीवोर को खाने वाले कार्निवोर, ये लो लेवल के कार्निवोर हैं। सेकेंडरी कंज्यूमर्स द एनिमल्स विच ईट प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर्स। फॉर एग्जाम्पल, फ्रॉग
फ्रॉग्स ईट ग्रासहॉपर, ग्रासहॉपर ईट प्लांट्स, तो फ्रॉग्स आर सेकेंडरी कंज्यूमर. द नेक्स्ट वन इज टर्शियरी कंज्यूमर. टर्शियरी कंज्यूमर्स कौन से होते हैं जो सेकेंडरी कंज्यूमर को ईट करते हैं. द कंज्यूमर्स या एनिमल विच ईट सेकेंडरी कंज्यूमर्स आर नोन एज टर्शियरी कंज्यूमर. द एनिमल्स विच ईट सेकेंडरी कंज्यूमर दो आर कॉल्ड टर्शियरी कंज्यूमर. फॉर एग्जाम्पल स्नेक. स्नेक फ्रॉग को खाता है. तो ये जो चीजें होती हैं, ये जो फूड चेन बनती जा रही है, पहली बात तो कंज्यूमर कौन से होते हैं जो प्रोड्यूसर के ऊपर डिपेंड होते हैं. टाइप्स ऑफ कंज्यूमर प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी एंड लास्ट वन इज टॉप कार्निवोर. यहां से यहां तक कार्निवोर सी है. सेकेंडरी किसको खा रहा है? ऑर्गेनिज्म को. ऑर्गेनिज्म को खाने वाला कार्निवोर, लो लेवल के, मीडियम लेवल के एंड टॉप लेवल के. इसके बाद टॉप कार्निवोर्स कौन से होते हैं? उनके बाद ऐसे एनिमल जिनको खाने वाला कोई नहीं होता, कोई नहीं खाता उनको, उन एनिमल्स को क्या बोलते हैं? टॉप कार्निवोर्स. दीज आर द टॉप लेवल ऑफ फूड चेन ऑर्गेनिज्म. Yeah, animals which are not eaten by others. ये वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनको खाने वाला कोई नहीं होता, ये टॉप लेवल पे होते हैं. तो इस प्रकार के एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं? टॉप कार्निवोर्स. फॉर एग्जाम्पल लायन, ह्यूमन बींग, यही है ह्यूमन बींग. This is the consumers, types of consumer. The next one is decomposers. Decomposers क्या होते हैं? Have you ever seen any dead and decay parts of plants and animals body? तो जब वो fall off होते हैं जमीन के ऊपर, after some time later they decompose. They fully decompose and mix into the soil. How they decompose and mix into the soil? There's a small organism which destroy the animals, which decompose the animals and mix with soil. Those organisms are called microorganism or saprotrophs. Decomposers. The small organism, or you can say that microorganism, such as bacteria, fungi, decompose the dead parts of dead body, कह सकते हैं, parts of animals and decay parts of plants. And mix into the soil. ये dead parts body जो dead body होती है animals की as well as plants के जो parts जैसे branch है, flowers है, fruit है, leaves है, follow होते हैं earth के ऊपर. After some time later they decompose. How they can be decomposed? They are decomposed by the action of microorganism and mixed into the soil. और soil में mix कर देते हैं, इसके क्या बनाते हैं? Humus बना देते हैं. इसके कारण से क्या बन जाते हैं? Humus. जहाँ पर plant parts एनिमल्स की डेड बॉडी सोयल के अंदर मिक्सअप की जाती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वो क्या बन जाती है? ह्यूमस. ह्यूमस एक डार्क ब्राउन कलर की सोयल में चेंज हो जाता है, जिसके कारण से सोयल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है. दीज आर कॉल्ड डिकम्पोजर्स. दे हेल्प इन कीपिंग द एनवायरमेंट क्लीन.
ये वो ऑर्गेनिज्म है डिकम्पोजर जो होते हैं, क्या करते हैं हमारे जितने भी डेड पार्ट्स और प्लांट्स के एनिमल्स के प्लांट्स के हैं उनको डिकम्पोज करके सोयल मिला देते हैं, सोयल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करते हैं, इन्वायरमेंट को क्लीन करने में मदद करते रहते हैं, दीज आर द डिकम्पोजर्स। अब उसके बाद आपने टेबल बनानी है हाउ यू कैन मेक द ड्रा द टेबल ऑफ इको सिस्टम। यू हैव ऑलरेडी स्टडी दैट इको सिस्टम देर आर टू कॉम्पोनेंट्स, बायोटिक एंड अबायोटिक। बायोटिक कितने प्रकार के हैं, वी जस्ट यू हैव सीन दैट प्रोड्यूसर्स कंज्यूमर्स एंड डीकंपोजर्स। प्रोड्यूसर जिसको आप क्या कह सकते हैं, हर्बीवोर्स। कंज्यूमर्स कार्निवोर्स, आप हेटेरोट्रॉप, ये ऑटोट्रॉप्स में आते हैं, हर्बीवोर हैं, सॉरी प्रोड्यूसर जो होते हैं, सॉरी ऑटोट्रॉप्स और ये हेटेरोट्रॉप्स एंड दीज आर सेप्रोट्रॉप्स। देन यू हैव स्टडीड अबाउट डिफरेंट टाइप ऑफ कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर, you have to write the full form of this word, secondary consumer, tertiary consumer and last one is top carnivores. Abiotic factor, these contain three components, which one? Climate, topography and adaptive contain soil, topography surface area kaisa hai, and climate contain temperature, water and air. Clear? You have also draw the diagram after the written of consumer, producers, consumer and decomposers definitions. Clear?